क्योंकि किसी भी चीज़ की बेहतरीन क्वालिटी, गुड कंडीशन और गुड वर्किंग के लिए उस चीज़ की हिफाजत करना बहुत ज़रूरी होता है। तो आज के इस छोटे से व्लॉग में मैं आपके साथ यही शेयर करूँगी। देखें, ये मेरी स्पिनर मशीन है और इस मशीन को 10 साल मुकम्मल हो चुके हैं और आज भी ये इतनी अच्छी हालत में है। इसकी वजह सिर्फ ये है कि मैं इसे रेगुलर साफ़ करती हूँ। जब भी मैं कपड़े स्पिनर करती हूँ उसके बाद मैं इसे अच्छी तरह साफ़ करती हूँ। अब सर्दियाँ ख़त्म हो चुकी हैं और गर्मियाँ आ गई हैं, धूप भी काफ़ी तेज़ लगने लग गई है, तो अब इन मशीनों की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं रही। और गर्मियों में तो आपको पता ही है कि इतनी धूप में बंदे सूख जाते हैं, तो फिर कपड़े क्यों ना सूखेंगे। तो अब इसे पैक करके मैंने वापस रख देना है। तो इससे पहले मैंने सोचा कि क्यों ना इसकी डीप क्लीनिंग कर ली जाए, तो आपके साथ भी मैं शेयर कर रही हूँ। एक बाउल में मैंने पानी डाला है, उसके अंदर मैंने सर्फ हल किया है, अच्छी तरह मिक्स कर लिया है और जब झाग बन गई है तो फिर एक सॉफ्ट कॉटन का कपड़ा इसके साथ मशीन को अच्छी तरह मैंने रब किया है ताकि इसके ऊपर जितने भी स्टेन हैं उतर जाएं। वैसे तो स्टेन पायदार तो कोई पड़ता नहीं है, वैसे आए कपड़े धोते हैं तो पानी वगैरह के सर्फ के जो छींटे होते हैं वो पड़ जाते हैं। तो कपड़े के साथ इस तरह रगड़ें कि अच्छी तरह साफ़ हो जाए और कोई भी आपने केमिकल यूज़ नहीं करना ताकि इसकी जो सरफेस है वो ख़राब ना हो, कलर ख़राब ना हो जाए मशीन का। और कपड़ा भी आपने सॉफ्ट ही लेना है जिसके साथ आपने सफाई करनी है। और मशीन के वीक पार्ट जहाँ आपको पता चले कि कपड़े से साफ़ नहीं हो रहे तो वहाँ आप ब्रश का यूज़ भी कर सकते हैं। ब्रश की मदद से अच्छी तरह मशीन को साफ़ कर लें। सर्फ वाले पानी में एक तरह मशीन को अच्छी तरह साफ़ करने के बाद इसके ऊपर साफ़ पानी बहाएं ताकि जितना भी सर्फ है वो अच्छी तरह उतर जाए। और फिर मैंने मशीन को नीचे लौटाकर इसके अंदर जितना भी पानी था वो भी निकाल लिया है और मशीन बिल्कुल मैंने साफ़ कर ली है। और इसके अंदर जो बास्केट है इसे भी साफ़ करना बहुत ज़रूरी है और इसके ऊपर ये जो ढक्कन होता है ये भी निकल जाता है। इसे निकाल कर मैंने अच्छी तरह इसे साफ़ कर लिया है, धो लिया है और फिर से इसे लगा दिया है। एंड लास्ट में इसे एक साफ़ खुश्क कपड़े के साथ मशीन को अच्छी तरह साफ़ कर लें ताकि जितना भी इसके ऊपर पानी वगैरह लगा है वो साफ़ हो जाए। और इसके बाद अब इसके ऊपर कोई कपड़ा वगैरह लपेट दें या फिर अगर इसकी पैकिंग वाला गत्ता पड़ा है तो वो इसके ऊपर चढ़ा दें और इसे इसकी जगह पर रख दें। मिडिल क्लास फैमिलीज़ में इस तरह की एक्सपेंसिव चीज़ें इतनी मुश्किल से इतने पापड़ बेलने के बाद ली होती हैं, तो फिर इनसे लापरवाही बिल्कुल भी ना करें। अब मिलते हैं एक नए व्लॉग में। अल्लाह हाफिज़।